हेलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ फिर से एक नया वीडियो एक नया मुलाकात के साथ। मेरा नाम है अरुण कुमार और आप देख रहे हैं टेक अरुण कुमार। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बोया माइक के बारे में, जिसका प्रोडक्ट हमारे पास आज आ गया है अमेजन से। इसके बारे में आज हम इसको अनबॉक्सिंग करेंगे और रिव्यू देंगे और इसका टेस्ट भी करेंगे। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। और दोस्तों, इस बोया माइक के बारे में आज हम आपको खास चीज बताएंगे, तो वीडियो को दोस्तों एंड तक देखते रहिए। और वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों हम आपको बताएंगे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि हमारे इस तरीके से वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये हमारे प्रोडक्ट है दोस्तों, जिसको मैंने अमेजन से मंगाया है। जिसका है बोया माइक है ये दोस्तों। तो दोस्तों, मेरा फ्रेंड लोग कहता था कि अरुण तुम्हारा वीडियो में ज़्यादा आउट वॉइस आता था, यानी नॉइज़ ज़्यादा आता था। तो इसलिए मैंने इस समस्या का हल करने के लिए दोस्तों मैं जल्दी से इसको मंगा लिया, इस बोया माइक को। तो दोस्तों, इसको हम ओपन कर लेते हैं पहले। चलो इसका अंदर क्या क्या है देखते हैं दोस्तों, अमेजन ने इसको बहुत अच्छी तरीके से बनाया दोस्तों। इसका अंदर एक बिल भी है दोस्तों, अमेजन का जो बिल है। चलिए दोस्तों, इस बिल को साइड में रखते हैं। आप इसके बॉक्स का अंदर देखते हैं और क्या क्या है दोस्तों। ये है दोस्तों, ये जो आपका यूजर मैनुअल है, बुक है, तो इसका तो कोई ज़रूरत ही नहीं है। इसको साइड करते हैं और क्या है बॉक्स का अंदर देखते हैं दोस्तों। एक वारंटी कार्ड है इसका दोस्तों। उसके बाद और क्या है, और कुछ नहीं। अभी इसका पाउच का अंदर क्या है देखते हैं दोस्तों। इसका जो पाउच है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया पाउच है, और क्योंकि इसका क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। इसको कैरी करने के लिए आपको बहुत अच्छा लगेगा, और इसको कैरी करके आप कहीं पे भी ले सकते हैं। अपना ट्राइपॉड का अंदर इसको होल्ड करके भी रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, ये जो है बोया का जो माइक है, काफ़ी इसका वायर तो बहुत बढ़िया है दोस्तों, और काफ़ी इसका महंगा भी है दोस्तों, क्योंकि और इसका जो वायर है बहुत काफ़ी लंबा है दोस्तों, करीब 6 मीटर यानी 20 फीट तक होगा दोस्तों। और इसका अंदर हम ओपन करके देखेंगे। इसका अंदर बैटरी लगा सकते हो दोस्तों, और इसका अंदर क्या क्या है देखते हैं। ये सिल्का जेल है दोस्तों, इसको आप रखेंगे तो उसमें कीड़ा वगैरह नहीं आता है दोस्तों। उसके बाद ये जो है, इसमें DSLR के लिए आप शायद यूज़ करने के लिए, इसमें DSLR अपना डेस्कटॉप में, दूसरे एम्पलीफायर में सब इसको सब कनेक्ट करके दोस्तों, इसी तरीके से इसको कनेक्ट करना पड़ता है। इसको कनेक्ट करके आप अपना डेस्कटॉप में, DSLR में, एम्पलीफायर में लगा के आप अपना माइक को यूज़ कर सकते हो। सेलफोन के साथ कनेक्ट करते हो तो इसको डायरेक्ट सेलफोन के साथ कनेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों, ये जो माइक है, इसके बाद इसको माइक को नॉइज़ को हटाने के लिए इसका एक कवर भी दिया है दोस्तों। इसको ऐसे ऐड करना पड़ता है। उसके बाद इसका अंदर और क्या है, हाँ, एक बैटरी भी है दोस्तों। इस बैटरी जो है यहाँ पे लगाना पड़ता है, लेकिन ये बैटरी खास करके ज़रूरत पड़ता है जब भी आप इसको कैमरा के साथ, या नहीं तो DSLR या डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट करते हो, तब भी इसको ज़रूरत पड़ता है। तो अगर अपना सेलफोन के साथ अपने कनेक्ट करते होते हैं, इसके लिए कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है इसका बैटरी का। और इसका एक क्लिप भी है दोस्तों। एक क्लिप बहुत ही बढ़िया क्लिप है, टूटने वाला नहीं है, मटेरियल है दोस्तों। तो इसको क्या करना है, इसको कनेक्ट करना है, इसके साथ ऐसे कनेक्ट करता है दोस्तों। हम दिखाएंगे आपको कैसे कनेक्ट करते हैं। अब इस तरीके से कनेक्ट करके इसको अपने शर्ट की कलर के साथ आपको लगाना है। इसका अभी हम टेस्ट भी करके दिखाएंगे, इसका वॉइस कैसे आता है दोस्तों। अभी जो मैं बात कर रहा हूँ, अपने मोबाइल से ही डायरेक्ट बात कर रहा हूँ। जो वॉइस जो रिकॉर्ड हो रहा है अपना मोबाइल से ही हो रहा है। मेरा जो Realme 2 है, उसी से आपका वॉइस रिकॉर्डिंग हो रहा है। लेकिन अगर जब मैं इसको कनेक्ट करूँगा तो आपको पता चलेगा कितना डिफरेंट होता है, कितना वॉइस अच्छा मिलता है, इसको आप खुद ही पता चल जाएगा। उसके बाद और एक जो ऑप्शन है इधर, एक कैमरा के ऊपर तरफ की है, ऊपर है कैमरा के लिए और नीचे है दोस्तों स्मार्टफोन के लिए। तो अगर आप कैमरा की तरफ करना चाहते हो तो कैमरा की तरफ करके आप वीडियो को शूट कर सकते हो। स्मार्टफोन के साथ शूट करना चाहते हो तो नीचे तरफ स्विच को करके आप स्मार्टफोन के द्वारा अपना वीडियो और वॉइस को शूट कर सकते हो दोनों। अभी इसको दोस्तों हम आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। चलिए दोस्तों, जल्दी से इसको वायर कनेक्ट करके टेस्ट करके आपको दिखा देते हैं। दोस्तों अभी मैं अपने बोया माइक को अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर दिया है और आपको खुद ही पता चल जा रहा है कि इसमें थोड़ा
वॉइस का कितना डिफरेंट, पहले कितना वॉइस कितना था, मेरा नॉइस आता था थोड़ा बहुत, लेकिन अभी थोड़ा कितना डिफरेंट है, अभी क्लियर लग रहा है आपको, शायद आपको खुद ही पता चल गया होगा। और दूसरा और एक चीज़ है दोस्तों, इस बैटरी को दोस्तों मैंने अभी तक कनेक्ट नहीं किया है, क्योंकि सब आदमी बोलते हैं बैटरी का ज़रूरत है, लेकिन मैंने बताऊँ कि बैटरी का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि मोबाइल के साथ कनेक्ट करने के टाइम बैटरी का ज़रूरत नहीं पड़ता है दोस्तों। बैटरी का ज़रूरत तभी पड़ता है जब आप DSLR के साथ या डेस्कटॉप के साथ कभी भी कनेक्ट करते हो, तो आपको तभी बैटरी का ज़रूरत पड़ता है। चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखा दूंगा कि बैटरी कनेक्ट किया हूँ कि नहीं किया हूँ दोस्तों। ये देख पा रहे हैं इसका जो, इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ दोस्तों। इसका अंदर बैटरी नहीं है, आप खुद देख पा रहे हैं दोस्तों। बैटरी मैंने खुद हाथ में रखा है, फिर भी आपका साउंड आपको पता चल जा रहा है कि ऐसे साउंड हो रहा है। लेकिन दोस्तों ये बोया माइक तभी कनेक्ट होगा क्योंकि अपना डायरेक्ट कैमरे से कनेक्ट नहीं होगा, वॉइस शूट नहीं होगा दोस्तों। तो आपको क्या करना है, ओपन कैमरा एक एप्लीकेशन है, तो उस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर में जाके, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उसमें जाके आपको बोया माइक को कनेक्ट करके आपको वॉइस शूट करना पड़ेगा। इसका जो प्राइस है आपको पता होगा, इसका प्राइस कम से कम 16 से 50 रुपये करीब होगा अमेजन में, लेकिन मैंने लिया इसको सिर्फ 859 रुपये में। और मैंने वो भी जो 859 रुपये में डिस्काउंट में लिया था, वो भी दोस्तों मैंने पूरा का पूरा फ्री में लिया था, क्योंकि मेरे पास एक अमेजन का गिफ्ट वाउचर था और उसी गिफ्ट वाउचर में मैंने इसको ले लिया था। और एक अमेजन का जो गिफ्ट वाउचर मुझे कैसे मिला, अगर उसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए मेरे को दूसरा वीडियो बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा दोस्तों। तो इसके लिए अगर वीडियो जानना चाहते हैं कैसे हुआ, तो कमेंट में जाके जरूर बताएंगे कि इसके लिए वीडियो चाहिए हम लोगों को, तो हम वीडियो उसके तभी हम उसको वीडियो बनाएंगे दोस्तों। वीडियो कैसे लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। और हम कमेंट सेक्शन में आपको बताना कि वीडियो कैसे लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस तरह के वीडियो और भी बनाना चाहते हो तो कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। आज का वीडियो कहीं पे एंड करते, तब तक के लिए जय हिंद।